नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तन्मय। मैं आप लोगों को आज दिखाना चाहूंगा साइड में कैसे काम किया जाता है। ये पहले देखिए जो फाइलिंग फाउंडेशन हो रहा है, इसके लिए हम लोग ये हाइड्रोलिक लीक से हम लोग बोरिंग करता हूँ। करने के बाद इसमें जाली ट्यूब पाइप डाल के इसको काटने का रहता है। तो अभी इसके लिए हम लोग पहले इसके लिए बोरिंग कर रहा हूँ। इसके करने के बाद हम लोग केसिंग पंचिंग करेगा। केसिंग ऐसे पड़ा हुआ है इधर में, फिर इससे पूरा